हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आप देख सकते हैं ये मैं क्लास डी एम्पलीफायर लेके आया हूँ। काफ़ी छोटी सी एम्पलीफायर है, ज़बरदस्त एम्पलीफायर है क्लास डी। ये देखिए, ये क्लास डी एम्पलीफायर है 50+50 5 वोल्ट से 5 वोल्ट में चलती वाली, मिनिमम 5 वोल्ट से 26 वोल्ट तक चलेगी। ये देखिए, सब वोल्टेज लिखा है 5 वोल्ट से लेकर 26 वोल्ट आप देख सकते हैं। या लैपटॉप का अडेप्टर है आपके पास, लैपटॉप का अडेप्टर दे सकते हैं, या 2 एम्पीयर 12 वोल्ट आप लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्वालिटी की एम्पलीफायर है ये, विद ब्लूटूथ है, इनपुट है, ऑक्स है, ओके। और ये देख सकते हैं इसमें सारे रेगुलेटर पावर सप्लाई किए हुए हैं। ये वॉल्यूम कंट्रोल है, डिजिटल इनकोडर वॉल्यूम कंट्रोल बोलते हैं इसे, ठीक है। यह स्पीकर के लिए लेफ्ट राइट निकाला गया है, प्लस माइनस आउटपुट। देखिए स्पीकर लेफ्ट राइट, स्पीकर लेफ्ट राइट, ओके। ये देखिए ऑडियो इनपुट है, यहाँ पे यूएसबी दे सकते हैं, ये ऑक्स है और ये वॉल्यूम है, ओके। ये देखिए सामने ये ब्लूटूथ मॉड्यूल यहाँ पर लगा हुआ है, और मैं आपको टेस्ट करके भी दिखा रहा हूँ। बहुत अच्छी क्वालिटी है, आप बहुत सस्ती प्राइस में मिलेगी आपको। आप देखिए ये सामने क्लास डी एम्पलीफायर है, इनसिस म्यूजिक बजा रहा हूँ मैं, आप देख भी सकते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. देख सकते हैं ये क्लास डी एम्पलीफायर है, बहुत अच्छी क्वालिटी की है। 8 ohms में 100 mm मैग्नेट है, ये 8 ohms में चल रहा है। ये काफी अच्छा रिस्पॉन्स है, 50+50 वाटेज है। मैं लैपटॉप का 18 वोल्ट चला रहा हूँ, 1.5 एम्पीयर की अडेप्टर है ये। Been played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. बना रही है थोड़ा। इसकी बेस टेबल बहुत अच्छी है, टोन भी अच्छी है इसकी। देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की एम्पलीफायर है, क्लास डी। इसमें पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं। ये मेन वॉल्यूम है, ओके। ब्लूटूथ तो आपने देखा है, ये ब्लूटूथ है। ये दो स्पीकर चैनल, स्पीकर के लिए लेफ्ट राइट है। ये डीसी सप्लाई है, 5 वोल्ट से लेकर 26 वोल्ट देख सकते हैं। सबसे बेहतर होता है लैपटॉप अडेप्टर घर पे है तो उसको इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही अच्छी रिस्पॉन्स आएगी। इसकी बेस टेबल बहुत अच्छी है, और इसमें आप बुक सिर्फ स्पीकर चला रहा हूँ मैं, टावर भी चल सकता है। अगर 4 ohms होगी वाटेज और इंक्रीज हो जाएगा ये, ओके। और ये बहुत अच्छी प्राइस में आपको अवेलेबल है मेरे पास। अगर आपको पसंद हो तो मुझे ऑर्डर दें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें। ओके, बाय बाय।